हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल लिटिल लॉग्स ऑफ एमडी। तो आज हमने ढेर सारे प्रोडक्ट मंगाए हैं मीशो में से इतने सारे। तो हम इनको रिव्यू करते हैं और अनबॉक्स भी करते हैं आपके साथ। वैसे मैंने 7 जैसे मंगाए थे, पर अभी उसमें से सिर्फ 5 ही आए हैं। तो अब वही अभी हम ओपन कर रहे हैं। तो अभी इसको थोड़ा साइड कर लेते हैं। जो मतलब मैं खोल रही हूँ, खोल क्या अनबॉक्स कर रही हूँ, मेरी गुजराती निकल जाती है, वो मैं आपको दिखाती जाऊँगी। ये मैंने मंगाए थे और ये वैसे ही आए हैं जो उन्होंने दिखाया था, एयर ड्राई क्ले, जो हम यूज़ करेंगे नेक्स्ट आने वाले वीडियो में। दिख रहे हो आप? दिख रहा है। अभी वही आया है, ये वाला वैसे ही आया है। अभी नेक्स्ट वाला भी हम देख ही लेते हैं। थोड़ा थोड़ा तो मैंने खोला है, झूठ नहीं बोलूँगी। ये हमें इसके साथ, ये वाला थोड़ा खोले लेती हूँ मैं। ये इसके साथ ऐसे 2 ग्लू आई है ऐसे। ये कौन सा वाला है? ये वाला नहीं, ये वाला नहीं, ये वाला। पर इन्होंने ऐसी वाली ग्लू दिखाई थी और हमें 2 ग्लू दी है, बहुत ही बेसिक नॉर्मल। पर अभी इतने में इतना ही आएगा, ज़्यादा नहीं आ सकता। और मिरर्स भी मिले हमें बहुत सारे। ढेर सारे, मतलब 1 2 3 4 5 6 7 8, एक गिर गया, 9 10 11 12 टाइप के मिरर आए हैं, अलग अलग शेप के। ये वाला आया है और जो दिखाया था वो वाला ग्लू नहीं आया, पर उसके बदले में हमें ये वाली 2 ग्लू मिली है। तो इट्स ओके, चलता है, कोई बात नहीं, मिल गया वही बहुत है। फिर हमें एक्चुअली मैं सोच रही थी कि मैं थोड़ा, अभी दिवाली आ रही है तो आई थॉट कि मैं अभी एक लिपन आर्ट वाला वीडियो बनाऊँ, क्राफ्ट। तो उसके लिए ये छोटे छोटे मैंने, पहले हम ये जो छोटे छोटे हैं ना वही ट्राई करेंगे, उसके बाद हम बड़े वाले करेंगे। तो उसके लिए मैंने ये सारे मंगाए हैं, बहुत प्यारे प्यारे हैं, बहुत सारे हैं एक्चुअली में। तो हम बहुत जल्दी ये सारे ट्राई करेंगे, बहुत सारे हैं। उसके बाद ये भी जैसा दिखाया था वैसा ही आया है, कुछ अलग नहीं आया है। फिर हमने ये वाला भी मंगाया था, बड़ा वाला, ठीक है। ये भी बहुत अफोर्डेबल प्राइस में था। तो जब हम ये छोटा वाला बना लेंगे, सीख लेंगे प्रॉपर, उसके बाद हम ये बड़ा वाला ट्राई करेंगे। क्योंकि पहले छोटे से ट्राई करेंगे कि कैसा प्रॉपर हो रहा है कि नहीं, फिर धीरे धीरे बड़ा वाला सीखेंगे। बहुत ही थोड़ी बहुत वियर्ड सी स्मेल आई अभी इसमें से, पर हाँ ठीक है। ये ऐसे प्रॉपर ड्रॉ करके दिया हुआ है ना, तो बहुत इजी रहेगा सीखने में। देखो इसमें हमें 4 मिले हैं। ये भी बहुत प्यारा सा है, और ये वाला भी। तो धीरे धीरे हम ये सारी चीज़ें बनाना सीखेंगे। और इसमें ढेर सारे कलर्स फिल करने होंगे, तो इसलिए हमने कलर्स भी मंगाए हैं।
और वो भी डॉम्स के, जो बहुत ही प्यारा, पैकेजिंग भी बहुत अच्छा है। तो उससे लग रहा है कि बहुत अच्छे फ्रेश कलर्स आए हमारे पास। बहुत ही प्यारा है, दिख रहा है, गिरा भी दिया मैंने। और हाँ, इसके साथ ये ब्रश भी है, और इसके साथ एक और चीज़ भी आई है हमारे साथ, वो है ये वाली प्लेट भी इसके साथ आई है। बस 7 में से सिर्फ 5 ही प्रोडक्ट अभी हमें रिसीव हुए हैं, तो ये 5 चीज़ों का मैंने बनाया है। तो हम ये सारी चीज़ें ट्राई करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।